मैं जानमाज हूँ, दिन में 5 बार तुम्हारा इंतजार करती हूँ। जब तुम मुझे अनदेखा करते हो मैं खाली रह जाती हूँ, और तुम्हारा दिल भी। मैं मस्जिद की अजान हूँ, दिन में 5 बार तुम्हें बुलाती हूँ, लेकिन तुम अक्सर मेरी आवाज सुनकर भी रुक जाते हो। याद रखो, ये बुलावा अल्लाह की तरफ से है। मैं तस्बीह हूँ, मेरे हर दाने में अल्लाह का जिक्र है। जब तुम मुझे हाथ में लेते हो, दिल का बोझ हल्का हो जाता है, क्योंकि सुकून जिक्र में है।